क्या आप जानते हैं, पृथ्वी पर रिकॉर्ड किया गया सबसे तेज आवाज बम या आंधी से नहीं थी, यह एक ज्वालामुखी से आई थी। 1883 में इंडोनेशिया के क्राकाटोआ ज्वालामुखी ने इतनी शक्तिशाली आवाज के साथ विस्फोट किया कि इसने 40 मील दूर के लोगों के कानों की झिल्लियां फाड़ दी। विस्फोट को महासागर के पार 3000 मील दूर सुना गया। यह दुबई से भारत तक आवाज सुनने जैसा है। दिनों तक आकाश अंधेरा रहा और आवाज सचमुच दुनिया के चारों ओर कई बार घूमी। नेचर का रियल बास बूस्टर था ये एक्सप्लोजन।